अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। तो जी आज का व्लॉग जो है ये तकरीबन 8 बज रहे हैं, 8 से थोड़ा कम टाइम है। ये देखें, ये घड़ी हमारी 10 मिनट आगे है, तो पौने 8 तकरीबन हुए हैं। ये मैं स्टार्ट कर रही हूँ, रात हो गई हुई है। वैसे 8 बजे तक मैं बच्चों को रूम में ले आती हूँ, तो वो फिर 8:30 9 बजे तक सो जाते हैं। तो चीज़ें जो है वो मैं वैसे भी रात को सारी उठा के उनकी जगह पर रख के तो फिर सोती हूँ। तो आज मुझे उठा के सफाई करके सोऊंगी, क्योंकि सैटरडे संडे 2 डेज़ घर थे, तो काफ़ी गंद जो है वो मच गया और सफाई मैं नहीं कर सकी कल। तो चीज़ें मैं भी संभाल रही हूँ। पहले मुझे था कि बच्चों को सुला के फिर सफाई कर लूँगी। तो अब मैंने कहा खाना शाना तो हम लोगों ने खा लिया हुआ है, तो 10 मिनट लगेंगे सफाई होने में मैक्सिमम। तो जी मैं सफाई करके बच्चों को सुला के तो फिर जो है आज के व्लॉग में बेसिकली मुझे दिखाना था अपने समर ड्रेसेस। मैंने कहा आपसे शेयर कर लूँ। तो फिर बच्चों को सुला के सफाई करके तो फिर मैं आपसे मिलती हूँ लेट नाइट। चलिए देखिए जी, सफाई तो मैंने कर ली है। घर तो अब चकाचक चमक रहा है। ये होगी वो टाइम जी, आधा घंटा मेरा तकरीबन लगा था सफाई होने में। ये देखे 8:30 हो रहे हैं। मैंने बस अब डस्टबिन जो है किचन की वो खाली करनी है। खाना वगैरह तो हमने खा लिया हुआ था। ये सारी चीज़ें फिर मैं बाद में बच्चों को संभाल के सुला के फिर संभालती हूँ। बर्तन वगैरह धुल गए थे, थोड़े बहुत बस पड़े थे। तो डस्टबिन जो है वो मैं इनका खाली कर लूँ। तो बस ये बाहर रख के मैं बच्चों को सुलाती हूँ। फिर अब्दुल नाफे सो जाए बस अब। क्या कह रहे हैं ठाको? कहाँ जाना है अब्दुल नाफे ने? मूसा हम जाना है। इस टाइम जाते हैं। सब सो गए अब। मूसा भी सो गया। क्या? तो जी रहा का बेड वगैरह साथ हमने कर लिया। नाइट बल्ब बस ऑन हो गया, तो बच्चों को अब सुलाने लगी थी मैं। अब तो बेटे सुबह चेक होगा। चलिए लेटे अब अपना बेड सेट करें। चलिए लेटे रहे अपने बेड पे। आप स्टोरी दे दे मुझे जो सुननी है। अब्दुल नाफे को भी बुला के लाएं। तो जी अब्दुल नाफे सो गए हैं, पर ये रात से दिन हो गई है। वो बस सोए बस लेटे लेटे मेरी भी आंख लग गई। फिर ऑलमोस्ट 10:30 बजे तकरीबन राफे ने उठाया। फिर उठ के बस मैंने चीज़ें संभाली, फिर हिम्मत नहीं थी वीडियो बनाने की। तो जी चले मैं अब आपको दिखाती हूँ अपने ड्रेसेस। ये जी फर्स्ट ड्रेस है जो कि मैंने लास्ट ईयर ईद पे पहना था। तो ये शर्ट थी, सिंगल शर्ट पीस थी। सो कमाल की ये शर्ट है। ये था और साथ में ये एम्ब्रॉयडर्ड नेक लाइन था। ये अलग था, जिसको ये फिर पैच वर्क जो होता है, मतलब नेक जो है वो फिर लगवाया था। एम्ब्रॉयडरी इसके ऊपर नहीं हुई भी अलग है ये। तो ये बस बिल्कुल सिंपल शर्ट है। इस तरह से 3 कलर इसमें आ रहे हैं। ये है, साथ में ये ऑरेंज सा है, और ये नीचे शॉकिंग पिंक। ये 3 शेड हैं। तो इसके स्लीव्स देखिए बिल्कुल मैंने सिंपल रखे हैं। स्लीव्स नहीं बल्कि पूरी शर्ट ही सिंपल है, क्योंकि डार्क कलर था और नेक लाइन एम्ब्रॉयडर्ड था। तो फिर मैंने बाकी जो है बिल्कुल सिंपल रखी है। तो मैं आपको नीचे से इसके लुक दिखाती हूँ। ये देखिए जी, नीचे भी सेम इस तरह से जैसे स्लीव्स डिज़ाइन है, सेम वही है ये। और ये आ रहा है यहाँ पे। ये क्योंकि ज़रा डार्क कलर था, ब्राइट कलर था, तो फिर इसके साथ इसका जो ट्राउज़र और दुपट्टा था वो मैंने बिल्कुल लाइट ही रखा था। ये देखिए, ये इसका दुपट्टा है जैकॉर्ड प्रिंट में। ये इसी तरह से लिया था मैंने। और साथ में इसके ये ट्राउज़र है, बिल्कुल सिंपल ये ट्राउज़र है। नीचे ये इसके कट वर्क हुआ हुआ है। कट वर्क नहीं, पता नहीं इसे क्या कहते हैं, बस ये हुआ हुआ है। बाकी ये सारा जो है सिंपल है। नेक्स्ट जी, ये जो है ये एक फ्रॉक टाइप शर्ट है। ये इसका कपड़ा देखिए, करीब से लाइनिंग वाला ही कपड़ा है, और ये बिल्कुल स्किन या येलो सी कह ले, वाइट और स्किन सी ये लाइंस हैं। और ये कपड़ा इनफैक्ट ट्रैफिक का शर्ट पीस था, मतलब मर्दाना ये कपड़ा है जिसका ये मैंने स्टिच किया है। तो नेक इसका देखिए बिल्कुल सिंपल, स्लीव्स भी सेम, पर इसका जो स्टाइल है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। तो मैं आपको ज़रा ब्रॉड इसका जो है वो व्यू दिखाती हूँ। ये देखिए जी, ये इसका व्यू है। नीचे से ये इस तरह से आ रहा है।
ये जो इसका फ्रंट पीस है ये यहाँ से छोटा है और बैक जो है ये देखिए बैक इसकी इस तरह से है। बैक का कपड़ा ज़्यादा है जो बैक से ही आगे आ रहा है और टेल में है ये थोड़ा सा हाई एंड लो जिसे कहते हैं ये है। तो सेंटर से ये शर्ट पीस ऊपर जा रहा है और ये वाली जो साइड्स है ये देखिए ये सारा बैक से कपड़ा आ रहा है जिससे इसकी जो फ्रॉक की जो घेर है वो इस बैक से कपड़ा आके हुआ है। नीचे इसके सारा जो है ये पल्टा लगा हुआ है पूरा ऊपर तक सेम ऐसे ही है। ये यहाँ तक बंद है। यही ड्रेस है जो फिर मैंने ईद मिलन पार्टी पे पहना था जिसके लिए मैंने बताया था कि मिरर जो है वो लेके आई थी और गले पे ये टसल्स लगाए थे। तो बड़ी प्यारी इसकी जो है शेप पहने हुए आती है। तो जी ये देखिए ये इसका फुल व्यू है। जी ये ड्रेस है ये जो मैंने आपको दिखाया था जो स्टिच ट्राउज़र था इसके साथ मैंने अपनी शर्ट जो है वो स्टिच की थी। तो ये देखिए इस तरह से वाइट ट्राउज़र है जिस पे ये सारी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। ये ट्राउज़र है और इसके साथ मैंने शर्ट अपनी स्टिच की थी। मैं भी दिखाती हूँ आपको। ये जी इसका नेक है जो सारे यूँ ऐसे कट वर्क हुए हुए हैं यहाँ तक और सेंटर में ये जो पैच है इस पे प्लेट डले हुए हैं। साइड्स पे भी इनके 3-3 प्लेट्स हैं नीचे तक जो हमारे आ रहे हैं। ये हैं फिर इनके स्लीव्स जो है वो मैं आपको दिखाती हूँ। स्लीव्स ये हैं सेंटर में ये पिंक जो है नेट का पीस है ये लगाया हुआ है और आगे इस तरह से ये स्लीव्स कंप्लीट हुए हुए हैं। ये देखें ये चीज़ आती है। ये इसकी स्लीव्स हैं जी। ये जी प्लेट जिस तरह मैंने बताया नीचे तक आए हुए हैं। यहाँ पे फिर जो पैच है ये देखिए इस लेस से जॉइंट लेस से ये पैच लगाया गया है। नीचे इस पैच में जो है 4 टाइम्स आई थिंक ये धागा जो है मैंने डबल किया था ये इनसे लाइंस लगाई हैं और साइड पे ये छोटी सी लेस लगाई है ये ऊपर चाकू तक जो जा रही है। ये तो आपको इसका फुल व्यू मैं दिखाती हूँ अभी। ये जिसका फुल व्यू आता है। ये विद ट्राउज़र साथ इसके जो है वाइट दुपट्टा ही मैंने लिया है। नेक्स्ट ये 3 लेयर चिकनकारी फ्रॉक है ये मैंने स्टिच ही ली थी। ये देखिए करीब से इसका स्टफ़ देखिए इस तरह से सारी चिकनकारी हुई है। ये ऊपर इसके ये पेटी है। स्लीव्स जो है इसकी मैंने खुद अटैच की थी स्लीव्स क्योंकि इसकी हाफ़ थी और हाफ़ स्लीव्स अब चलती नहीं है। फिर मैंने वो कट करके तो वाइट ही जो है इसके साथ स्लीव्स जो हैं प्लेन वो अटैच कर दी कॉटन स्टफ़ में। तो ये ऊपर पेटी है ये नीचे इसकी लेयर्स हैं। ये देखें ये है इस तरह से 3 लेयर ये फ्रॉक है। फ्रंट इसका ये है और बैक स्टाइल सेम है बट कपड़ा जो है वो प्लेन सिंपल कॉटन है चिकनकारी नहीं है। साथ इसके फिर ट्राउज़र जो है ये वाला मैंने बिल्कुल वाइट रखा था प्लेन इसी के साथ इसी के कपड़े की स्लीव्स थी जो मैंने अटैच की थी। क्योंकि ये बिल्कुल प्लेन हो गया पूरा वाइट है तो इसके साथ दुपट्टा मैं कभी ब्लैक ले लेती हूँ कभी रेड ले लेती हूँ। तो इस तरह से मेरे पास चॉइसेस जो हैं वो काफ़ी हो जाती हैं। तो ये जी बिल्कुल वाइट सूट है ये। नेक्स्ट ये गोल्ड पेस्ट लॉन का ये सूट है। ये गोल्डन और ये वाइट सा है पर दोनों ये ऊपर पेस्ट हुआ हुआ है प्रिंट नहीं है। लाइमलाइट का ये 2 पीस ड्रेस था शर्ट और साथ में शिफॉन दुपट्टा वो भी मैं भी दिखाती हूँ। तो क्योंकि ये सारा ऊपर से नीचे तक गोल्ड पेस्ट था तो फिर इसलिए इस पर मैंने भी कोई इस पर डिज़ाइनिंग नहीं की। सिंपल इसका राउंड नेक है। स्लीव्स पे भी इसी तरह है। ये देखिए सेम यही स्टाइल जो है स्लीव्स पे भी यही है ये है। और नीचे जो है ये यहाँ तक आ रहा है इस तरह से नीचे दामन जो है वो पे सादा है ये यहाँ तक ही आ रहा है। और बैक पे भी इसके ये है। ये वाला वैसे हिस्सा जो मॉडल पिक्चर उन्होंने साथ भेजी हुई थी
ये हिस्सा इसका ऊपर की साइड पे था, ऊपर और नीचे से प्लेन था, तो मैंने ये इस तरह से कर लिया, नीचे ये बैक कर लिया और बाकी ऊपर से जो है वो प्लेन मैंने कर लिया था। ये है साथ में इसके शिफॉन दुपट्टा, ये जो आया था ये है, और ट्राउज़र इसका फिर मैंने बिल्कुल सिंपल पिंक ही इसके साथ स्टिच कर लिया। लास्ट ही एक सूट है, वैसे तो ये प्रेस होने वाला है, शर्ट पीस है, पर मैंने कहा दिखा दूँ, अब प्रेस करने बैठी तो बहुत टाइम लग जाएगा, वीडियो फिर जो है वो मेरी रुक जाएगी। तो अच्छा जी, ये शर्ट पीस थी सुहाइड डाइनर्स का जो ब्रांड है उसकी शर्ट थी ये, और साथ में एक और सूट, ये मुझे लास्ट ईयर अम्मी ने दिया था, वो सूट तो अभी धोने वाला है, तो मैंने कहा चले मैं ये दिखा देती हूँ। ये इसके जो है पट्टी लगी हुई है सेंटर में नीचे तक जो आ रही है, और साइड पे ये 3 तिकोन इस तरफ है और ये 3 इस तरफ है। राउंड इसकी जो है बिल्कुल सिंपल है। ये किसी बटन लगा हुआ था जो मैं खोलने की कोशिश कर रही थी, पर वो भी नहीं जी, अटक गया, मैंने नहीं खोलना आज। फिर मैंने कहा मैं भी खोल के ही आपको दिखाऊंगी। ये जी अच्छी ये है जी, स्लीव्स इसकी इस प्रिंट में है, नीचे इसके ये बॉर्डर और ये इस स्टाइल में स्लीव्स बनी हुई हैं। स्टिच कपड़ों की फिनिशिंग जो है वो बहुत कमाल की होती है। ये है, और बॉर्डर मैं आपको दिखाती हूँ, ये इसका बॉर्डर है जो कि फ्रंट इसका जो दामन है वो इस स्टाइल में बना हुआ है, ये थोड़ा सा तिरछा है यहाँ पे कट, और बाकी ये बैक पे ये पट्टी लग के, फ्रंट बैक सेम इस तरह से, ये देखें दोनों पट्टी लग के चाके जो हैं वो मोड़ी हुई हैं। तो जी यही थी आज की वीडियो, तो कैसे लगी आपको ज़रूर बताएगा, और अपने दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।